ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ روشنی ٹی وی خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ خبر نامے کا آغاز کرتے ہیں حدیث مبارکہ سے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، میرا نام اللہ ہے، میرا نام رحمان ہے، میں نے اپنے رام کو رحم سے مشتق کیا ہے، میں اس کو ملاؤں گا، جو قطع رحمی کرے گا میں اس کو قطع کروں گا۔ آگے بڑھنے سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم سرخیوں پر۔ ٹی آر ایس بودن امیدوار کا ٹکٹ حاصل کر کے پہلی بار اپنے حلقہ اسمبلی میں ایم ایل اے محمد شکیل عامر کو حلقہ اسمبلی کی پارٹی قائدین نے زبردست استقبال کیے۔ پہلی فہرست میں آرمل حلقہ اسمبلی کے امیدوار ٹی آر ایس ٹکٹ دوسری بار حاصل کرنے کے بعد پہلی بار حلقہ اسمبلی میں آ رہے ہیں ایم ایل اے جیون ریڈی۔ قومی لوک عدالت سے استفادہ حاصل کرنے سے مدعی عالیہ کو جلد از جلد انصاف ملے گا، انصاف مثال ادارے کے سیکرٹری سوریہ چندرا کلاں۔ پیٹرول ڈیزل قیمتوں میں اضافے کے خلاف 10 ستمبر کو بھارت بند کو کامیاب بنائے حزب اختلافات قائدین نے اپیل کی۔ اب ہوں گی خبریں تفصیل سے۔ ٹی آر ایس بودھن امیدوار کا ٹکٹ حاصل کر کے پہلی بار اپنے حلقہ اسمبلی میں آنے پر ایم ایل اے محمد شکیل عامر کو حلقہ اسمبلی کے قائدین نے زبردست استقبال کیا۔ بودھن سٹنگ ایم ایل اے شکیل عامر کو دوسری مرتبہ ٹکٹ دیے جانے پر بودھن کانسٹیٹیونسی کے عوام میں نہرو نگر سے بائک ریالی نکالتے ہوئے نعرے بازی کرتے ہوئے سی ایم کے سی آر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے مائنورٹی اور مائنورٹیز کے عوام نے شکیل عامر کا بڑے پیمانے پر استقبال کیا۔ شکیل عامر نے بائک چلاتے ہوئے نہرو نگر سے ہوتے ہوئے جامکم پیٹ ایم ایس سی فارم اور ایڑ پلی ہوتے ہوئے بودھن پہنچے۔ بودھن شہر کی گلیوں میں بائک ریالی کے ساتھ عوام سے ملاقات کی۔ بودھن کی عوام سٹنگ ایم ایل اے شکیل عامر کا بڑے پیمانے پر خوشیوں کے ساتھ استقبال کیا اور نعرے دیتے ہوئے شکیل عامر کو پھر دوسری مرتبہ سی ایم کے سی آر ٹکٹ دینے پر شکریہ ادا کرتے ہوئے شکیل عامر کو ایم ایل اے جتا کے لانے کا وعدہ کیا اور عوام میں خوشیوں کے ساتھ ساتھ جوش نظر آیا اور انہوں نے کہا کہ ہمارے سی ایم کے سی آر کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور ہمارے سی ایم کے سی آر نے جو بھی فیصلے لیے وہ قابل ستائش رہے اور ہم 105 ایم ایل ایز ان کے کہنے پر لبیک کہہ کے استعفی دیے اور سی ایم کے سی آر کے اس فیصلے سے ہم خوش ہیں اور عوام کو دیے جانے والے اسکیمات سے عوام بہت زیادہ خوش ہے اور دوسری مرتبہ بھی تلنگانہ پارٹی ہی اپنی حکومت بنائے گی اور ہمارا ہی سی ایم رہے گا۔ కోసం కేసీఆర్ గారు వేసిన పునాది ఎప్పుడు కూడా నిలబడిపోయింది, ఏ ప్రజలు వచ్చినా ఏ పార్టీ వచ్చినా ఏ మేనిఫెస్టో అనౌన్స్ చేసినా ముందు కేసీఆర్ గారు చేస్తున్న సంక్షేమ పథకాలు వాళ్ళు అనౌన్స్ చేయాల్సిందే, అటువంటి గట్టి పునాది ఈరోజు తెలంగాణ రాష్ట్ర ప్రజలకు వారి తరతరాలకు ఉపయోగపడే విధంగా ఈ గట్టి పునాది గౌరవ ముఖ్యమంత్రి కేసీఆర్ గారు వేయడం జరిగింది, వాళ్లకు సిగ్గుండాలా, ఒక ఆలోచన లేదు, ఒక మెథడ్ లేదు, ఏదైనా మాట్లాడితే ఢిల్లీ అంటారు, అమెరికా అంటారు, ఇంకోటి అంటారు, తెలంగాణ రాష్ట్ర ప్రజల మనోభావాలు దెబ్బతీసే విధంగా ఈరోజు మీరు వాళ్ళతోనే జూటా మాటలు చెప్పి ఆడుకుంటా ఉన్నారు, మళ్ళా జాగ్రత్త, మీ అందరి కూడా డిపాజిట్లు కూడా రావు, 100కు పై చేలుకు టీఆర్ఎస్ పార్టీ సీట్లు గెలిపి ఈ తెలంగాణ రాష్ట్ర గడ్డ మీద అన్ని నియోజకవర్గాల మీద గులాబీ జెండా ఎగరవేస్తామని తెలియజేస్తా ఉన్నా۔
पहली फहरिस्त में आर्मर हल्का असम्बली के उम्मीदवार टीआरएस टिकट दूसरी बार हासिल करने के बाद पहली बार हल्का असम्बली में आ रहे एमएलए जीवन रेड्डी का शानदार इस्तकबाल करने भारी इंतजाम कर रहे हैं। आर्मर एमएलए साढ़े चार साल हल्के असम्बली के अवाम की खिदमत करके चीफ मिनिस्टर केसीआर वजीर केटीआर एमपी कविता के टाउन से कलवा कुंटला खानदान के एक शख्सी रहकर भारी फंड्स लाकर हल्के असम्बली को हर तरह से तरक्की दिए हैं। हल्के असम्बली टीआरएस कायदीन ने अपने ख्यालात जाहिर किए। पहली बार टिकट मिलते ही वो बाद में पीर के दिन आर्मर हल्के असम्बली में आ रहे हैं। जीवन रेड्डी का भारी तादाद में इस्तकबाल करने के लिए वसी तर इंतजाम कर रहे हैं। आर्मर पहुँचे जीवन रेड्डी को आर्मर शहर से आलूर नंदीपेट माकलूर मानिक भंडार पर से अमराध वड्यारपल्ली पहुंचेंगे। हल्के असम्बली के टीआरएस इंचार्ज ए राजेश्वर रेड्डी ने बताया रैली खत्म होने के बाद ताम का इंतजाम करेंगे। रैली खत्म होने के बाद वड्यार गांव में देवताओं से मन्नत अदा करके 10,000 अवाम में ताम का इंतजाम कर रहे हैं। भारी तादाद में कारों मोटरसाइकिलों से जुलूस निकाल रहे हैं। कौमी लोक अदालत से इस्तीफा हासिल करने से मधुई आलिया को जल्द अज जल्द इंसाफ मिलेगा। जिले इंसाफ रसानी इदारे के सेक्रेटरी सूर्या चंद्र कला ने बताया जिले अदालत के हाथी में कायम की कौमी लोक अदालत पंच को मेहमान खुसूसी जिले इंसाफ रसानी इदारे की सेक्रेटरी सूर्या चंद्र कला हाजिर होकर इफ्तिताह की। जिले तमाम में निजामाबाद के साथ आर्मोर बोध बांसवाड़ा बिचकुंडा इला रेडी कामरेडी अदालतों में कौमी लोक अदालत पंच मुनाकिद किए ही बताया। इनमें जुमला 600 केसों की इक्सवी हुई है बताया। क्रिमिनल जराइम के 530 सिविल 54 केस और 19 दूसरे केसों की इक्सवी हुई है बताया। लोक अदालत में इक्सवी हुई केसों में दोबारा कोई अपील करने का मौका नहीं है। सूर्य चंद्र करा ने मशवरा दिए इस इजलास में अरकान राजकुमार सुबेदार बुकला वगैरह ने हिस्सा लिए। पेट्रोल डीजल कीमतों में इजाफे के खिलाफ सितंबर 10 तारीख को भारत बंद को कामयाब बनाने हज़्ब इख्तलाफ कायदीन ने अपील किए। शहर में आरएसपीबी गेस्ट हाउस में हज़्ब इख्तलाफ कायदीन ने मीडिया इजलास मुनाकिद किए और बताया कि मरकज में नरेंद्र मोदी अमल कर रहे हैं उसूलों की वजह से आलमी मार्केट में रुपये की कदर में आए दिन घट रही है जिस पर तशवीश जाहिर की। इसके नतीजे में आम आवाम को कई मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। हर वक्त पेट्रोल डीजल में इजाफा करना सही बात नहीं है। पेट्रोल डीजल में इजाफे के खिलाफ इस माह की 10 तारीख को भारत बंद का ऐलान किए है। आवाम टाउन करके कामयाब बनाने की अपील की। పెట్రోల్ డీజిల్ ధరలు ఇవాళ విపరీతంగా పెరిగిపోయి సామాన్యుడికి అందుబాటులో లేనటువంటి పరిస్థితి ఇవాళ వచ్చింది. దీనికి వ్యతిరేకంగా ఇటీవలనే లారీ యజమానులు కూడా సమ్మె చేసేటువంటి పరిస్థితికి వచ్చింది. అనేక వస్తువుల ధరలు పెరిగి సామాన్యుల బతుకు బజారు పాలైపోయినాయి. అందువల్ల దీనికి వ్యతిరేకంగా ఇవాళ సెప్టెంబర్ 10న ఏదైతే బంద్ పిలిపించారో ఆ బంద్ పిలుపును మేము సంపూర్ణంగా బలపరుస్తున్నాం. आने वाले गणेश उत्सव पर पुरमन माहौल में मनाए शहर के सीआई नरेश ने मुतालबा किए गणेश मंडलियों को चलाने वाले सोशल मीडिया में आने की अफवाहों पर भरोसा ना करने का मशवरा दिया। गणेश उत्सव सखारी पुरमन माहौल में मनाए शहर के इंस्पेक्टर जी नरेश ने बताया गणेश उत्सव मनाने के लिए जुमे की रात शहर में 3 टाउन 4 टाउन पुलिस स्टेशनों की हदूद में मुख्तलिफ तबकात से अमन कमेटी के इजलास मुलाकिद की और बताया कि गणेश तकरीब में कोई ना खुशगवार वाकया वो रुकावट ना होने भी बताया। पुलिस के मशवरों की पाबंदी करते हुए गणेश मंडियों के पास जरूरी एहतियाती इकदाम करें, भक्तों को कोई मुश्किल ना होने दे, इस तरह की कार्रवाई करें। सुबह व रात के अवकात में 2 अफराद जरूर रखें। गणेश मंडली वालों को बताया मंडली कायम करने के लिए महकमे पुलिस के जरिए इजाजत जरूरी ले, बताया हर वक्त पुलिस को इतला दे, बगैर इजाजत गणेश मूर्तियों को ना बैठाए, बताया। इस इजलास में ट्रेड डाउन एसआई कृष्णा
फोर्थ टाउन एसआई अशोक रेड्डी, मुख्तलिफ तबका से ताल्लुक रखने वाले बड़े लोग, अमन कमेटी के अरकान वगैरह ने हिस्सा लिए। ప్రతి సంవత్సరం ఏ విధంగా అయితే మనము వినాయకుని ప్రశాంతంగా సర్వమత సమ్మేళనంగా అన్నదమ్ములు లెక్క కులమత భేదాలు లేకుండా కలిసిమెలిసి సక్సెస్ఫుల్గా చేసుకొని ప్రశాంతమైన వాతావరణంలో చేసుకున్నట్లు ఈ సంవత్సరం కూడా అదే విధంగా చేసుకోవడం కోసం ఈ పీస్ కమిటీలు ఏర్పాటు చేసుకోవడం జరుగుతుంది. సో అందులో భాగంగా ప్రతి ఒక్క వినాయకుడు రిజిస్ట్రేషన్ అనేది చాలా ఇంపార్టెంట్. మీరు ఎక్కడైతే గణపతి ప్రతిష్ఠిస్తారో ఆ ప్రతిష్ఠించిన ప్లేసు అక్కడ ఉన్న కమిటీ సభ్యులు ఎవరెవరు ఉంటారో అక్కడ దానికి సంబంధించిన గణపతి యొక్క ఐడు మొత్తం కూడా మీరు పోలీస్ స్టేషన్లో నమోదు చేసుకోవాలి తప్పనిసరిగా. తెలంగాణ రియాసత్ కోహి అహ్మద్ గిరిరాజ్ కాలేజ్ మే న్యాయక్ వఫత్ ఆనా కాబిల్ తారీఫ్ బాత్ హై. शहर में गिरिराज के पुराने तलबा का इजलास हुआ. 1956 ईस्वी से 2018 तक तालीम पाए पुराने तलबा का अहम इजलास मुनाकिद किए. इसी सिलसिले में बताया कि तेलंगाना रियासत में बेहतरीन कॉलेज के नाम से मशहूर गिरिराज कॉलेज में कई तलबा तालीम हासिल करके बेहतरीन अहदेदार के तौर पर काम कर रहे हैं. रियासती सतह पर बेहतरीन तलबा बनाकर आला सतह पर खड़े रहने की कोशिश करने कई सालों से गिरिराज कॉलेज के असातिज़ा कोशिशें किए हैं बताया. इसी तरह इस माह न्यायक वफद कॉलेज के मुआयने के लिए आना खुशी की बात है बताया. वो पुराने तलबा से इजलास मुनाकिद करेंगे बताया. उनके मशवरे में टाउन का वफद हाजिर करेगा. तेलंगाना में बेहतरीन कॉलेज ठहरने की कोशिशें कर रहे हैं. नैक वफद हमारे सिफारिशात को कबूल करके गिरिराज कॉलेज को जबरदस्त शनाख्त के तौर पर ऐलान करने का मुतालबा किए. कॉलेज की तरक्की के लिए पुराने तलबा की माली इमदाद टाउन हमेशा रहेगी. इस इजलास में पुराने तलबा ने फैसला किए संगम की तरक्की के लिए हर पुराने तालिब इल्म कोशिश करे. पुराने तलबा ने मुतालबे किए ఇక్కడ చదివిన తర్వాత పెద్ద పెద్ద ఉద్యోగాల్లో లేదా పెద్ద పెద్ద వ్యాపారవేత్తలుగా మరి మారడం జరిగింది. వాళ్ళు మనం చదువుకున్న కళాశాలకి ఏదో కొంత సహాయం చేస్తూ కళాశాల యొక్క అభివృద్ధిలో పాలు పంచుకోవాలని చెప్పేసి ఈ ముఖ్య ఉద్దేశంతో కళాశాల యొక్క అల్యూమినీ అసోసియేషన్ని స్ట్రెంగ్తన్ చేయడానికి ఈరోజు ప్రారంభంగా మీటింగ్ కండక్ట్ చేయడం జరుగుతుంది. बालकोंडा हल्के असम्बली को तरक्की में आगे ले जाते हुए चीफ मिनिस्टर के सीआर के भरोसेमंद शख्स के तौर पर प्रशांत रेड्डी है बताया. वेलपुर मंडल मुस्तकिल में मुतराज संगम की क्यादत में चीफ मिनिस्टर के सीआर एमपी कविता साबिका एमएलए वेमुला प्रशांत रेड्डी की फोटो को दूध में नहलाए. मुतराज संगम के अरकान ने बताया कि वेमुला प्रशांत रेड्डी की कोशिशों की वजह से मुतराज संगम इमारत और पैदमो मंदिर तामीर के लिए फंड्स मंजूर करने से आज संगम की क्यादत में चीफ मिनिस्टर केसीआर एमपी कविता प्रशांत रेड्डी की फोटो को दूध में नहलाए हैं. बालकोंडा हल्के असम्बली को पहले मरहले में तरक्की के लिए जी तोड़ कोशिशें की है बताया. इस प्रोग्राम में मुद्रा संगम के अरकान ने हिस्सा लिए. वेलपुर मंडल में गाँव में कस्तूरबा गांधी स्कूल में एमपी कविता के अहकाम के मुताबिक तलबा को मुफ्त आँखों का मुआयना मुनाकिद किए. डॉक्टर कविता रेड्डी ने बताया की कस्तूरबा गांधी स्कूल में 110 तलबा को मुफ्त आँखों का मुआयना करने के साथ मुफ्त अद्वियात तकसीम की है बताया. इस प्रोग्राम में स्कूल एफएम शीला और असातिज़ा ज्योति विजय लक्ष्मी अमृता वानी व तलबा ने हिस्सा लिए. जिले तमाम में तेज रफ्तार से जारी सियासी जमाबंदी के हिस्से में बेहतर लीडर राज्यसभा के रुकन डीसी निवास कांग्रेस का रास्ता पकड़े दोबारा इस पार्टी में शरीक होने की तरह पार्टी के सीनियर लीडर से रब्त व जब्त जारी करने की इत्तला है. राज्यसभा रुकनुद्दीन श्रीनिवास जुमे के दिन दिल्ली गए. वो दिल्ली में कांग्रेस के सीनियर लीडरों से मिलने के इम्कान थे. इस माह की 11 तारीख को वो कांग्रेस में शरीक होने का इम्कान है. अभी तक कई दफा अपने दोस्तों व शागिर्दों से बातचीत की. डी श्रीनिवास मुस्तकबिल के फैसले पर उनको बात बताए है मालूम हुआ है. दिल्ली में गुज़िश्ता कांग्रेस कायदीन आजाद व दूसरे कायदीन से बातचीत करने की इत्तला है. जिले तमाम में 3 दिन के नीचे हुए मेरे इजलास में भी राज्यसभा में उनसे मुलाकात की ही बताया. पार्टी तब्दील नहीं करूंगा ऐलान किए. वो चीफ मिनिस्टर केसीआर से कोई वादे इशारे नहीं मिलने से दिल्ली गए हैं मालूम हुआ है. दिल्ली में इसी बार बड़े लोगों से मिलकर पार्टी में शरीक होने का फैसला करने की इतला है. उनके साथ उनके हमदर्द भी कांग्रेस में शरीक होने के इंतजाम कर रहे हैं.
इसी तरह टीआरएस के एमएलसी भूपत रेड्डी भी शरीक हुए हैं। डीएसपी कई बार एमएलसी भूपत रेड्डी से बातचीत की है। दोस्तों की बातों से मालूम होता है आने वाले इंतखाबात में एमएलए के तौर पर मुकाबला करने के लिए इंतजाम कर रहे हैं, उनकी सराय के कायदीन ने बताया। पेट्रोल डीजल की कीमतों में इजाफा एक साथ 50 पैसे तक इजाफा हुआ है। 14 माह में यही सबसे ज्यादा कीमत है, मुसाफिरों का कहना है। मुल्क में पेट्रोल डीजल की कीमतों में रिकॉर्ड तौर पर इजाफा हो रहे हैं। जुमे के दिन ही फी लीटर पेट्रोल की कीमत 48 पैसे, डीजल की कीमत 47 पैसे इजाफा हुआ। रोजाना कीमतों की तरमीम अमल में आए जब से 14 माह से एक साथ ये सतह पर इजाफा होना ये पहली बार है। जुमे के दिन फी लीटर पेट्रोल की कीमत दिल्ली में 79.99 है, मुंबई में 87.39 है। फी लीटर डीजल दिल्ली में 72.07 है और मुंबई में 76.51 है। अमेरिका डॉलर से रुपये की कदर में रिकॉर्ड सतह पर गिरने से अगस्त 15 से अभी तक फी लीटर पेट्रोल की कीमत 2.85 और डीजल की कीमत 3.30 तक इजाफा हुआ। एक नजर वक्फे पर। समा ब्रॉडबैंड निजामाबाद में इंटरनेट की दुनिया का वाहिद और बेमिसाल ब्रॉडबैंड। 3 साल खिदमत के बाद समा ब्रॉडबैंड अपने 4वें साल में कामयाब अंदाज में दाखिल। आवाम में अपनी बेलोस और बेहतरीन खिदमत की वजह से बेहद मकबूल और पसंदीदा समा ब्रॉडबैंड दीगर इंटरनेट मार्केट से ज्यादा कम दाम और बिल्कुल आपके बजट में बेस्ट प्लान के साथ तेज और बेहतरीन खिदमत मुहैया करने वाला वाहिद मरकज समा ब्रॉडबैंड। किसी और इंटरनेट में इस तरह की खिदमत हासिल नहीं। दीगर इंटरनेट मार्केटों से कहीं ज्यादा सस्ते और तेज खिदमत का लुत्फ उठाएं। समा ब्रॉडबैंड में 5 Mbps स्पीड के साथ 40 GB डेटा लिमिट के लिए आपको महाना अदा करना होगा सिर्फ 399 रूपए और 3 माह में अदा करें सिर्फ 1,050 रूपए। 6 माह के लिए बजट होगा सिर्फ और सिर्फ 1,999 रूपए। मुख्तस लिमिट के बाद 1 Mbps स्पीड के साथ लामहदूद डाटा की खिदमत का मजा उठाएं। 10 Mbps स्पीड के साथ 80 GB डाटा लिमिट के लिए महाना अदा करें सिर्फ 599 रूपए, 3 माह के लिए सिर्फ 1,650 रूपए और 6 माह के लिए सिर्फ और सिर्फ 2,999 रूपए। लिमिट के बाद 1 Mbps रफ्तार के साथ लामहदूद डाटा खिदमत से लुत्फ अंदोज हो। 20 Mbps स्पीड के साथ 150 GB डाटा लिमिट के लिए महाना अदा करें सिर्फ 1,199 रूपए, 3 माह के लिए 3,299 रूपए और 6 माह के लिए अदा करना होगा 5,999 रूपए। और डाटा लिमिट खत्म होने के बाद 2 Mbps रफ्तार के साथ अनलिमिटेड खिदमत से इस्तेफादा हासिल करें। समा ब्रॉडबैंड में पहली बार 6 माह प्लान की खिदमत लेने वाले अजीज ग्राहकों को 5 साल वारंटी वाईफाई रूटर मुफ्त दिया जाएगा। दीगर इंटरनेट मार्केटों से ज्यादा बेहतरीन और बेलोस खिदमत बजा लाने वाला आपका अपना पसंदीदा समा ब्रॉडबैंड। हमारा पता GTPL ऑफिस, जिला परिषद ऑफिस, सुभाष नगर, निजामाबाद। अब आरमूर शहर में भी समा ब्रॉडबैंड की बेमिसाल खिदमत दस्तियाब। पता समा ब्रॉडबैंड महावीर स्टोर के अक में मामड़ीपल्ली एक्स रोड आरमूर। वक्फे के बाद आपका दोबारा इस्तकबाल है। रियासती हुकूमत काबीना को रद्द करने के दौरान अवामी नुमाइंदों ने मुख्तलिफ अवाम में यूनियनों में चबूतरा दिखाई देने की तरह RNB गेस्ट हाउस को अब आराम मिल रहा है। शहर में RNB गेस्ट हाउस को आराम दे रहे हैं, अवामी नुमाइंदों को गेस्ट हाउस नहीं दे रहे हैं। रियासती हुकूमत काबीना को रद्द करने के दौरान अवामी नुमाइंदों के इस्तेमाल में कमी हो रही है, वरना रोजाना RNB गेस्ट हाउस में कोई इजलास हो रहा था। ये इजलास के साथ मशहूर कायदीन के दौरे अवामी नुमाइंदे भी हर वक्त यहाँ आराम करने आते थे। चीफ मिनिस्टर KCR काबीना रद्द करके पहले इंतखाबात के लिए तैयार होने से तमाम सादका कायदीन रह गए। RNB महकमे से ताल्लुक ये गेस्ट हाउस का इनकाद इजाजत तमाम महकमे रेवेन्यू की क्यादत में जारी था। असम्बली रद्द होने के दौरान ये महकमे के अहदेदार अब
आरएन बी गेस्ट हाउस में किसी को इजाजत ना दे, कोई लाश रखने का मौका ना दे, अमले को अहकाम दिए हैं। इस पर निचले सतह के अमले को गेस्ट हाउस भेजकर वहां के अमले को अहकाम देने की इतला है। अवामी नुमाइंदों मशहूर कायदीन मुसलसल ये गेस्ट हाउस इस्तेमाल करने से बाकी बिल्स 14 लाख तक बढ़ गए हैं, मुतालिका ज़राए ने बताया। 9 जून में बाइक रैली निकाली गई। 9 जून बी विनोद की क्यादत में शहर में संजीविया कॉलोनी, नामदेवाड़ा, अम्बेडकर कॉलोनी, दुब्बा इलाके में तेलंगाना तब्दीली के लिए जुमे के दिन बीजेपी तहरीक के हिस्से में बाइक रैली निकाले। बीजेपी जिले नायब सदर भरत भूषण ने बताया कि केसीआर के धोखेबाजी के तयकुनात और अमल नहीं करना 22 शर्म की बात है बताया। आने वाले पहले इंतखाबात में अवाम वोट की इस्लाह से अकल देंगे बताकर गांव के मकानात में पंपलेट तकसीम किए। हम लोग संबंधित प्रति डिविजन कार्यकर्ता नायक आध्वर्यंलो बाइक रैली तीयडम जरिगिंदी। इंटिंटिकी बीजेपी अने निनादंतो నరేంద్ర మోడీ గారి సంక్షేమ పథకాలు కేంద్ర ప్రభుత్వం ప్రవేశపెట్టిన ఎన్నో సంక్షేమ పథకాలని ప్రజలకు వివరిస్తూ ఈ ప్రోగ్రామ్ బీజేపీ ఖాయిదీన్ లైలా వినోద్, లక్ష్మణ్ నారాయణ యాదవ్, సర్జన సాగర్, తుకారాం అర్కాన్ ని హిస్సా లియే। इस माह की 11 तारीख को हैदराबाद में हो रहे बीसी बस यात्रा के इफ्तिताही इजलास में मुतहदा इजलास के बीसी कामयाब करे बीसी भलाई यूनियन के जिले सदर नराला सुधाकर ने अपील किए। शहर में केयर डिग्री कॉलेज में बीसी भलाई यूनियन के जिले सदर नराला सुधाकर की क्यादत में मेरे इजलास मुनाकिद किए और बताया कि बीसी जातों में सियासी शौर उजागर करने के लिए बस यात्रा मुनाकिद किए है बताया। भलाई यूनियन जाजुला श्रीनिवास गौड़ शुरू किए बीसी की सियासी बस शौर यात्रा इस माह की 11 तारीख को खत्म हो रही है बताया। इस माह हैदराबाद में 11 तारीख बस यात्रा का अजीम शान जलसे आम मुनाकिद कर रहे हैं। ये जलसे आम में मुतहदस लाके बीसी अवाम कामयाब करने का मुतालबा किए। इस प्रोग्राम में बी आंजनेलू, पी गंगा किशन, शोभा वगैरह ने हिस्सा लिए। జాగల్సీ నిన్న మొదలుపెట్టిన బీసీల రాజకీయ చైతన్య బస్సు యాత్ర విజయవంతంగా నడుస్తుంది। ఈరోజు 34వ రోజు, మరో 5 రోజుల్లో ముగించబోతున్నది। 11 నాడు నాంపల్లి మున్సిపల్ గ్రౌండ్లో ఉప్పల్ మున్సిపల్ గ్రౌండ్స్లో చాలా పెద్ద ఎత్తున ముగింపు సభ ఏర్పాటు చేయడం జరిగింది। ఈ సభలో బీసీలందరూ పెద్ద ఎత్తున హాజరై విజయవంతం చేయాలని सीएम केसीआर ने राहुल गांधी को जोकर कहते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी आने वाले इंतखाबात में हिस्सा लेने से डर रही है। तेलंगाना के सीएम केसीआर ने कांग्रेस पार्टी के सदर राहुल गांधी को जोकर कहते हुए मजाक उड़ाया और उन्होंने कहा कि इंतखाबी मैदान में हिस्सा लेने के लिए कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस पार्टी के लीडर्स डर रहे हैं क्योंकि आने वाले इंतखाबात में हमारी पार्टी भारी अक्सरियत से जीत कर आएगी। और सीएम केसीआर ने कहा कि ओपन असेंबली में सारे आलम के सामने पीएम नरेंद्र मोदी से गले मिलते हुए आंखों से इशारे करते हुए पीएम नरेंद्र मोदी को माफी चाहा और इस तरह से कांग्रेस पार्टी वाले आने वाले इंतखाबात के लिए डरे और खौफजदा नजर आ रहे हैं। निजामबाद शहर के 28वें डिवीजन में मोहम्मद शजाउद्दीन नामी एक नौजवान ने इंसाफ तलब करते हुए बल्दिये के किए जाने वाले डेवलपमेंट के कामों से शजात के मकान की दीवार और गेट गिर जाने से अपराध खानदान परेशान है। निजामबाद शहर के 28वें डिवीजन में शजात की मकान के सामने कलवट के खोदे जाने से जेसीबी ड्राइवर और कॉन्ट्रैक्टर की लापरवाही की वजह से दीवार और गेट गिर गए। जाने नुकसान से शजात के अफराद खानदान बच गए मगर अफसोस की बात है कि इनकी रोजमर्रा की जिंदगी मुहाल हो गई, इनका चलना फिरना मुश्किल हो गया और बल्दिया के मुलाजिमिन से और कॉन्ट्रैक्टर से रुजू होने पर इनके कान पर जूं तक नहीं दौड़ी। शजात के वालिद गुजर के चंद दिन ही हुए के बल्दिया के कॉन्ट्रैक्टरों ने जेसीबी से कलवट काम शुरू किया और इसमें गेट और दीवार और बोर के टूट जाने से एक खानदान सड़क पर आ गया और इनका जीना मुहाल हो गया। और शजात ने बल्दिया पर इल्जाम लगाते हुए कहा कि माइनॉरिटी इलाकों को हुकूमत की जानिब से कोई मदद नहीं मिल रही है। मैं मोहम्मद शजात हुसैन को मैं मेरे वाले साहब का ड्रेस सर्टिफिकेट बनाने के लिए हैदराबाद गया था। बल्दिया वाले ये ड्रेन का काम करते बोल के आए हुए है, आके हमारा ये घर का पूरा दरवाजा तोड़ दिए और सो ये नाली पूरा ऐसा करके रख दिए। आज 5 दिन से मैं बाहर रोड पे हूँ
मेरे घर में एक बहन और एक भावज अंदर है, भावज की बेटी को गोबरी निकली, वो बच्ची अंदर बहुत परेशान है वो, और उनको हॉस्पिटल लेके नहीं जा सक रहे, कुछ खाने पीने का आइटम लेके नहीं जा सक रहे, बगैर कंफर्मेशन किए गए, बगैर इंटीमेशन दिए कि घर का पूरा दरवाजे पिलर सब तोड़ दे के रास्ता पूरा बंद कर दिए, समरसेबल भी पानी का जो समरसेबल था वो भी तोड़ दिए। आने वाले इंतखाबात की सरगर्मियां शुरू हो गए हैं, जिसमें एमबीटी जमात भी गर्म नजर आ रही है और एक दूसरे पर इल्जाम आयद करते हुए नजर आ रहे हैं। एमबीटी के अमजदुल्ला खान ने तमाम पार्टियों पर इल्जाम आयद किए कि माइनॉरिटी के हक में कोई पार्टी नहीं है। मजलिस बचाओ तहरीक के सदर अमजदुल्ला खान ने सीएम केसीआर पर इल्जाम आयद करते हुए कहा कि सीएम केसीआर वाइस प्रेसिडेंट इलेक्शन में टीआरएस पार्टी बीजेपी को मदद करी, नोटबंदी में बीजेपी को मदद करी, जीएसटी में बीजेपी को मदद करी, और दूसरी तरफ असदुद्दीन अवैसी एआईएमआईएम पार्टी के सदर ने कहा कि हम सीएम केसीआर के साथ हैं, जबकि सीएम केसीआर खुद बीजेपी से मिले हुए हैं, तो अब आवाम को फैसला लेना है कि 2019 में किसको जिताना है। अब हमारी जमात एमबीटी की जानिब से तमाम ही तेलंगाना रियासत में उम्मीदवारों को ठहरा करेंगे। आप केसीआर साहब का टीआरएस पार्टी का शुरू से देखिए, वाइस प्रेसिडेंट इलेक्शन में टीआरएस बीजेपी को मदद करी, प्रेसिडेंट इलेक्शन में बीजेपी को मदद करी, नोटबंदी में बीजेपी को मदद करी, और आपके जीएसटी के अंदर बीजेपी को मदद करी, तमाम को मदद कर रहे हैं। फिर हमारी मुस्लिम क्यादत जाके बराबर टीआरएस के ऐसा सीएम मैंने देखा। कल हज हाउस में बोल रहे हमारे असदुद्दीन ओवैसी साहब के इनकी कार का मैं इंजन हूं बोल रही, अरे स्टेयरिंग किसके हाथ में है ये देखो, स्टेयरिंग जो है टीआरएस का वो बीजेपी के हाथ में है, वो मोदी के हाथ में, वो अमित शाह के हाथ में है। तो ये चीजों से हमको सबक लेना चाहिए। आने वाले 2019 में जो नवंबर दिसंबर में इलेक्शन होने वाले है, मैं खास तौर पर आपके द्वारा सिर्फ शहर हैदराबाद नहीं पूरे तेलंगाना के मुसलमानों को हम चाहते हैं कि फैसला करे। अब आज जो टीआरएस की लिस्ट आई 105 आदमी की, सिर्फ दो मुसलमान है उसमें, वो भी एक इनायत अली बाकरी को बहादुरपुरा है, वो चार मीनार है नहीं मालूम हो रहा, आमिर शकील वो सिटिंग एमएलए उनको दिए। तो ये पूरे इसके ऊपर आपको मुसलमानों को होशियार होना। आने वाले इंतखाबात में रेड्डी को एक होकर सियासत में साख कायम करे, तेलंगाना रेड्डी संगम के रियासती सदर ए संतोष रेड्डी ने बताया। शहर में आमू रोड पर वाकई लक्ष्मी कल्याणा मंडप में निजामाबाद रेड्डी संगम की क्यादत में तेलंगाना रेड्डी संगम मुतहदा वेदिका प्लेटफॉर्म मुनक़िद की। ये मुतहदा प्लेटफॉर्म में कामरेड्डी निजामाबाद रेड्डी संगम ने हिस्सा लिए। इस प्रोग्राम में मेहमान खुसूसी तेलंगाना रेड्डी संगम के रियासती सदर ए संतोष रेड्डी हाजिर होकर बताया कि रेड्डी में भी गरीब लोग हैं, उनको हर शख्स को सहारा दे। राघव रेड्डी, तिरुपति रेड्डी, नरसिंह रेड्डी, करुणाकर रेड्डी, विजय पाल रेड्डी वगैरह ने हिस्सा लिए। రెడ్డి కార్పొరేషన్ ఒక 1000 కోట్లతో గురుకులాలు, విదేశీ విద్యానిధి, ఇవాళ రెడ్డి అంటేనే వ్యవసాయం మీద ఆధారపడ్డ కుటుంబం, ఇవాళ పంటకు గిట్టుబాటు ధర లేదు, ఖచ్చితంగా స్వామినాథన్ కమిషన్ ఏర్పాటు అయితే ఇచ్చిందో సూచన చేసిందో దాని ప్రకారం ప్రతి పంటకు రైతు పండించేదానికి గిట్టుబాటు ధర ఇవ్వాలి కంపల్సరీ అనేది। तमाम मुलाजमीन एहतियात से रहे तभी सब कुछ हासिल कर सकते हैं, एसबीईयू के जनरल सेक्रेटरी सैयद इकबाल ने बताया। इजलास में आने वालों का शुक्रिया अदा किया। शहर के एक होटल में निजामाबाद जिले सिंडिकेट बैंक मुलाजमीन की क्यादत में मुलाजमीन का इजलास कायम किया। ये प्रोग्राम में मेहमान खुसूसी एसबीईयू के जनरल सेक्रेटरी सैयद इकबाल ने आकर बताया कि मुलाजमीन एक रहने पर कुछ भी हासिल कर सकते हैं। पहली बार हुए सिंडिकेट बैंक के जनरल बॉडी के चार शाखों से 170 मुलाजिमीन हाजिर हुए, जिस पर इन तमाम का शुक्रिया अदा किए। निजामाबाद पटना में सिंडिकेट बैंक एम्प्लॉयज यूनियन निजामाबाद रीजनल जनरल बॉडी मीटिंग జరగడం జరిగింది। ఇక్కడ దీని ముఖ్య అతిథిగా రీజనల్ మేనేజర్ బి రేణుక గారు వచ్చారు। రాష్ట్రం నుంచి నిర్మూలన నుంచి నాయకులు కూడా రావడం జరిగింది। ముఖ్యంగా నిజామాబాద్ రీజన్ లో ఉన్న ఎంప్లాయీస్ కష్ట నష్టాలన్నీ కనుక్కొని వాళ్ళని అడ్రస్ చేయడం జరుగుతుంది। రోషన్ టీవీ కన్న అందాజ్ చోటే సే సఫర్ మే ఖాబిల్ యాద్ అఖ్వాల్ ఆప్కే లియే సలాం హై ఉస్ మజ్బూరీ నామ్ కే లఫ్జ్ కో జో సాలో కే రిష్తే కో తోడ్నే మే కామ్యాబ్ హో జాతా హై
जो हमारी किस्मत में वो हमारे नाक ना जाने के बावजूद हमें ही मिलेगा। अल्लाह को हमारे मशवरों की जरूरत नहीं है। हम बशर हैं, मखलूक हैं, हमें अपने हुदूद में ही रहना चाहिए। तारों को इंसान तब घूरता है जब जमीन पे उसका कुछ खो गया हो। मोहब्बत को अल्फाज में नहीं लहजों में तलाश करें। अल्फाज तो मुनाफिकीन के भी बहुत मीठे होते हैं। हर माजरत करने वाला ना खतावार होता है और ना कमज़ोर। ये सिफत तो वफादार लोगों में पाई जाती है। जो गलती ना होने पर भी माफ़ी मांगते हैं। कुछ लोगों के लिए दिन बदलने या साल बदलने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनकी जिंदगी एक मरकज पर रुकी होती है। कभी कभी इंसान की वहशतें उसे बेबसी के उस मुकाम तक पहुंचा देती हैं जहां खुद को अजियत देने में सुकून महसूस होता है। इख्तिताम से खबर नजर डालते हैं आज के हम सुर्खियों पर। टीआरएस बोधन उम्मीदवार का टिकट हासिल करके पहली बार अपने हलके असेंबली में एमएलए मोहम्मद शकील आमिर को हलके असेंबली की पार्टी कायदी ने जबरदस्त इस्तकबाल किए। पहली फहरिस्त में आर्मी हलके असेंबली के उम्मीदवार टीआरएस टिकट दूसरी बार हासिल करने के बाद पहली बार हलके असेंबली में आ रहे हैं एमएलए जीवन रेड्डी। कौमी लोक अदालत से इस्तीफा हासिल करने से मुद्दई आलिया को जल्द असल इंसाफ मिलेगा। इंसाफ मिसाल इदारे के सेक्रेटरी सूर्या चंद्र कला। पेट्रोल डीजल कीमतों में इजाफे के खिलाफ सितंबर 10 तारीख को भारत बंद को कामयाब बनाए हज़्बे इख्तिलाफात कायदीन ने अपील की। आज के लिए फिलहाल इतना ही। इंशाल्लाह मज़ीद खबरों के साथ हम फिर मिलेंगे। दे इजाजत, अल्लाह हाफिज़।